हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बताने जा रहे हूँ टोडेक्स फार्म कप सिरप के बारे में। और ये है बहुत ही अच्छा खांसी में यूज होने वाला कप सिरप है। इसका मैन्युफैक्चरिंग है नवंबर 2021 और एक्सपायरी है अक्टूबर 2023। ये मार्केट में आपको हर मेडिकल पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। इसका MRP है 118 रुपये। ये टॉप फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है और ये सबसे ज़्यादा खांसी में यूज होने वाला कप सिरप है। बहुत ही अच्छा, ये ले लीजिए और आप अपने घर में सब किसी को भी दे सकते हैं, और छोटे बड़े किसी भी को। और ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।